और ये 4 रन और की टीम में ऐड हुई। बेहतरीन शॉट। जी हाँ, और फिर से अगर आप देखें फ्रंट फुट पे जैसे देखते हैं अपना मौका ताड़ते हैं, थोड़े जगह बनाते हैं और थोड़ी रूम बना रहे हैं और गैप में खेलते हुए 4 रनों के लिए बहुत ही बेहतरीन टाइमिंग के साथ। अब ऐसा लग रहा है, कहते हैं ना खरबूजा को देख के खरबूजा रंग बदलता है। कार्तिक भी ध्रुव शर्मा को देख के जिस अंदाज से वो बल्लेबाजी कर रहे हैं, अब अपनी लय में आते हुए अपनी फॉर्म में आ रहे हैं। और ये फिर से एक बार और बेहतरीन शॉट पर फील्डर मिस फील्ड पर फिर भी एक बाउंड्री होने से बचा ली। देखिए रघु जब इस तरफ से गेंदबाजी कर रहे थे तो इनका इकॉनमी रेट बहुत जबरदस्त था, अच्छा कार्य कर रहे थे। सम्राट अपना पहला ओवर करने के लिए आए हैं और अब ये ऐसा लग रहा है कि अपनी जो लाइन लेंथ है उसको सही रखना चाहते हैं और लगातार ऑस्ट्रम के बाहर गेंदबाजी करते हुए उर्वशी जो कि सचिन जोशी की मुहतरमा है, मुकाबला देखती हुई खुद भी पूर्व एक्ट्रेस है और सपोर्ट की कोई कमी नहीं है दोनों ही खेमों के लिए। और अगर आप सीसीएल सुपर फैन हैं, आप जल्द से जल्द कॉल करिए 533599 पे और 1 लाख रुपए आप जीत सकते हैं आज ही नकद। सपोर्ट की कोई कमी नहीं है अजय मेरा, और रनों की भी कोई कमी नहीं है। पहला विकेट गिरा था 1 रन पर और दूसरा 33 रन पर। उसके बाद जो ये साझेदारी पनपी है, मुझे लगता है वही एक विनिंग फैक्टर, एक एक्स फैक्टर बनके उभरने की हसरत रखता है। लेग स्टंप को मिस करती, एंगल के तहत गेंद पैड पे जरूर लगी पर ऐसा लग रहा था जिस एंगल से गेंद को डाला है। मैंने अजय बचपन में काम चलाया है और गाड़ी भी। स्कूटर पे बैठने में मेरे को थोड़ा डर लगता है, पर फसीने को देखते ही लगता है कि हैंडल पकड़ूं और निकल पड़ूं हैदराबाद की सैर। इस पे बैठ जाऊंगा, इस पे बैठ जाऊंगा, पर कंपनी की जरूरत मुझे लगता है पड़ सकती है। और खासकर अगर वैलेंटाइंस डे हो तो। खासकर अगर वैलेंटाइंस डे हो, फसीनो फैसिनेट्स मी। दिल मोह लेती है और ये वाइड इसने दिल नहीं मोहा होगा कप्तान का, अखिल का। अखिल जरूर चाहते हैं इस वक्त दबाव डालें, पर मुझे लगता है जो प्लेटफॉर्म मिल चुका है इस वक्त बरीत 200 रन बिल्कुल साइड में है कर्नाटका बुलडोजर्स के लिए। अगर आप बड़े मैच में, एक अहम मैच में बड़ा स्कोर बना लेते हैं, रन बोर्ड पे रहते हैं, तो हमेशा फायदेमंद रहता है बैटिंग साइड के लिए। अंतिम गेंद पे 1 रन और मिलता हुआ 10 ओवर की समाप्ति 91 पे 2। अगर आप सीसीएल सुपर फैन हैं, जल्द से जल्द कॉल करिए 533599 पे और 1 लाख रुपए आप जीत सकते हैं आज ही नकद। और ये साझेदारी भी मुझे लग रहा है एक बहुत ही बेहतरीन साझेदारी कर्नाटका बुलडोजर्स के लिए। इसकी सख्त दरकार भी थी। अब सिद्धार्थ अगर आप देखें जो स्थिति थी 33 रन पे 2 विकेट और इनिंग्स को संवारा है, बनाया है। जी हाँ, एंड जैसे मैंने अतुल से भी कहा था कि कार्तिक हैज नॉट हैड अ ग्रेट लीग सो फार। You didn't ask me any gender. No, I didn't. No. I would love to take my brother along. We used to have this rides in our bike. In my bike, I used to have 3 bikes back to back. I was a bike guy, proper bike guy. So I used to take my brother around everywhere in my hometown. So I will always, whenever I think of bike, I think of the rides which we used to have back in our place along with my brother. This Valentine's, I was actually hoping that you would name an actress who you would want to take with you. As of now, there is no one as such. But then, yeah, I would say the past 2 Valentine's days has been quite dry. I mean, nobody is willing to come with me, I guess. Girls, are you listening? He's alone and single, so you guys have a chance. And one more thing, which fashionable city would you want to take this bike to? Any day, my hometown. Kochi, yeah. My hometown is Tiruvalla, but I spend a lot of time in Cochin as well, so I would go in Kochi with Fasino, of course. Super. So kudos to cricket. Let's see who wins the finals tonight. And back to you guys. Thank you so much, Poppy. And that was a cracker of a shot, boundary par, and 50 runs to Dhruv Sharma, the man who's always been on a 50 spree. This is his 4th 50 of the league. Congratulations, my friend. We are very, very proud of you. लगातार इतना अच्छा कह रहे हैं इस लीग पर. Every person must be so proud of him. चौथा 50, and I really hope कि उनको मिल भी जाए, because he has truly performed not only as a batsman but as an all-rounder as well. उन्होंने 4 विकेट्स भी लिए हुए इस लीग में. Truly a rock star of an all-rounder. दे ताली, high five. हेलो बेटा, हमको देख रहे हो कि किसी और को देख रहे हो? यार ये तो पैनी नजरें हैं, बिल्कुल फोकस्ड। और ये शॉट पे भी तारीफ करनी होगी। जैसे देखा गेंद थोड़ी शॉर्ट ऑफ लेंथ है, बैक फुट पे गए, गैप में खेला और ये मजेदार
एक आंख बंद करके फिर बड़ा बड़ा दिखता है। एक आंख बंद करके शायद पॉपी पर आंख मार रहा होगा ये। बच्चे भी आजकल से बड़े नोटी होते हैं। 9 runs off this over so far. Whoa! Thank God they didn't take a single. 100 for 2 in 11 overs. Seven runs of 38 balls.